आपको पता है मैं कहाँ जा रही हूँ आज? मैं इतनी तैयार क्यों ही? पहले तो आप ये देखो, मैंने फर्स्ट टाइम साड़ी पहनी है और कैसी लग रही हूँ ये मेरे को कमेंट बॉक्स में बता के जाना। और आज है मेरे भाई की शादी, भाभी आने वाली है, लास्ट दिन है आज। ठंड भी है लेकिन अपने मतलब पहली बार साड़ी पहनी है, मैं कैसे बाहर से कुछ पहन लूँ, नहीं पहन सकती तो कोई बात नहीं, हम ठंड झेल लेंगे। लेकिन मेरे को ये बताओ मैं कैसी लग रही हूँ और मैं आपसे क्या ही पूछूं। मेरी तारीफ में 2 शब्द कहे जाए। सूरज भी आ गया, ओहो रील बनाते बनाते सूरज देवता जी भी प्रकट हो गए। कैसी लग रही हूँ?